सोनू कहाँ है? सोनू, सोनू, सोनू! चलो आज जंगल के बाहर हाइकिंग पे चलते हैं। जंगल में अभी कोई सेफ नहीं है। डोंट वरी, कुछ नहीं होगा। सोनू कहाँ है? मैं आराम करने रुक गया था। मैं थोड़ा आराम करके आती हूँ। ठीक है, फिर जल्दी आ जाओ, हम चलते हैं। पेमा, पेमा कहाँ हो? पेमा जवाब दो, पेमा।